फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। मैं योगेश मैकेनिक आपके अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज हमारे पास TVS की अपाचे 200 4 वाल्व वाली गाड़ी आई हुई है, जिसके अंदर इंजन का नॉइस बहुत गंदी तरीके का उसका नॉइस आ रहा है और उसके इंजन में किस तरीके का नॉइस आ रहा है वो आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर ले, और यदि आपने बेल आइकन की घंटी को प्रेस नहीं किया है तो फटाफट से जाके उसको प्रेस कर दीजिए। तो पहले मैं आपको गाड़ी का नॉइस सुनाता हूं और फिर उसके बाद उसको खोलते हैं और देखते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम है, और आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताएंगे। तो दोस्तों, ये गाड़ी है TVS की अपाचे 200 और इसका मैं आपको इग्निशन ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों, ये गाड़ी चली हुई है 56,368 किलोमीटर, और कस्टमर का ये कहना है कि इस गाड़ी का उसने 3 से 4 बार इंजन का काम करवाया है और गाड़ी 6 महीने या 8 महीने चलती है और उसके बाद उसका इंजन वापस से काम मांग लेता है। तो ऐसी क्या प्रॉब्लम है और इसमें किस तरीके का साउंड आ रहा है, तो चलिए पहले मैं स्टार्ट करके आपको सुनाता हूँ। दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर इस तरीके की आवाज़ आ रही है जैसे कोई घुंघरू बज रहे हो, और साथ में ये वाइट स्मोक भी कर रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर इसका पिस्टन सीज हुआ है ऐसा मुझे लग रहा है। तो चलिए फटाफट से इसका इंजन डिसमेंटल करते हैं और फिर उसके बाद मिलते हैं आपसे और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कमी है, उसको दूर करते हैं। तो दोस्तों, फाइनली हमारे पूरे RTR 200 का इंजन खुल चुका है। ये हमारी गाड़ी जो मैंने स्टार्ट करके आपको दिखाई थी, और इसका इंजन मैंने डिसमेंटल कर दिया है। और इसके अंदर क्या क्या मेजर प्रॉब्लम निकली जिस वजह से हमें इसका इंजन डिसमेंटल करना पड़ा, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर ये इसका पिस्टन है जो सीज निकला, ये बिल्कुल ही सीज मारा हुआ है, और साथ में इसकी ये जो क्रेंग है इसके ऊपर हीटिंग बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ये यहाँ पे हीटिंग के निशान आ चुके हैं। साथ में इसकी क्लच असेंबली बिल्कुल बिना ऑयल के चलने से ये हीट मार के ये भी गर्मा के ख़राब हो चुकी है, तो ये भी ख़राब हो गई है। और ये इसकी क्लच सेंटर और क्लच हब ये भी कटे हुए हैं। ऑयल फिल्टर, टाइमिंग चेन, इसका टेस्टनर वगैरह सब चेंज होगा। और ये इसके वाल की हालत कुछ इस तरीके की है, तो वालों का भी रिप्लेसमेंट होगा। तो ओवरऑल दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर क्रेंग रिपेयर होने वाली है, इसका पूरा कंप्लीट बिगन डलेगा। साथ में इसके क्रेंग के बेरिंग डलेंगे, सिलेंडर ब्लॉक नया डालेंगे हम, और वाल नए चेंज करेंगे। साथ में इसकी गाइडें भी चेंज करेंगे। क्लच सेंटर, क्लच हब, क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेट और टाइमिंग चेन, चेन टेंशनर, ऑयल फिल्टर वगैरह ओवरऑल सारा सामान इसके अंदर चेंज होने वाला है। तो चलिए फटाफट से इस पूरे सामान को अच्छे से वॉश करते हैं और क्रेंग इसको खैरात वाले को देके क्रेंग रिपेयर करवाते हैं, और बाकी सामान परचेजिंग करके फिर इसके इंजन की फिटिंग करते हैं। और फिटिंग करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसके इंजन में जो पहले साउंड आ रहा था जैसे घुंघरू बज रहे थे, तो वो काम करने के बाद इसका साउंड किस तरीके से होता है। तो अब दोस्तों, मैं आपसे इंजन फिटिंग के दौरान मिलूंगा और इंजन कंप्लीट होने के बाद फिर आपको इसके इंजन को स्टार्ट करके आपको इसका साउंड सुनाऊंगा और बताऊंगा कि इसके अंदर कितने का खर्चा हुआ है और हमने क्या क्या चीज़ें इसके अंदर चेंज करी है। और एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इसके अंदर पहले जिस किसी भी मैकेनिक ने या कंपनी वालों ने जो काम किया है, इसके अंदर ज़रूरत से ज़्यादा ये बॉन्ड ट्यूब भर रखी है, जिसमें काफ़ी सारे रेशेज हो रखे हैं जो ऑयल की सप्लाई को रोक चुके हैं। ये इसकी टॉप कवर की रिंग है, इसके अंदर भी ज़रूरत से ज़्यादा बॉन्ड लगाई हुई है, जबकि नई पैकिंग या नई रबरिंग में बॉन्ड का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन जिसने भी इसका काम किया उसने इसका बहुत अच्छे तरीके से काम करा हुआ है, जिस वजह से इसका दोबारा इंजन खोलना पड़ा। और इसके चैम्बर में भी ज़रूरत से ज़्यादा बॉन्ड लगी हुई है, जो बॉन्ड अंदर ऑयल के अंदर घुल के, ये देखिए इसके अंदर कितनी गंदगी निकल रही है। तो चलिए अब इसका इंजन पूरी साफ़ सफाई करते हैं और फिर इसमें इंजन असेंबलिंग के दौरान मिलते हैं, और इसका इंजन का साउंड भी इंजन कंप्लीट होने के बाद आपको सुनाऊंगा। तो दोस्तों, RTR 200 की हमने गियर की फिटिंग कर दी है। हमारी क्रेंग ये हमने रिपेयर करवाई है, इसके अंदर ये बेरिंग वगैरह नए डाले हैं। तो गियर बॉक्स की कंप्लीट फिटिंग हो चुकी है। अब इसके ऊपर दूसरी तरफ का हमें RH कवर लगाना है और इसके मेन चैम्बर की फिटिंग करनी है। उसके बाद आगे का प्रोसीजर जारी रखेंगे। और दोस्तों, इस इंजन की फिटिंग होने के बाद इसका मैं आपको साउंड सुनाऊंगा कि पहले किस तरीके का इसके अंदर साउंड आ रहा था, और अब इंजन फिटिंग होने के बाद इसमें जो सामान मैंने बताया था वो सब चेंज करने के बाद इसका मैं किस तरीके का साउंड आएगा वो आपको इस वीडियो के अंदर पता लग जाएगा।
तो दोस्तों ये हमारी गाड़ी का जिसका हमने इंजन का काम किया है ये ओवरऑल पूरी कंप्लीट हो चुकी है और इसकी इंजन की कंप्लीट फिटिंग करने के बाद मैंने इंजन गाड़ी में असेंबल कर दिया है और उसके बाद मैंने इसको स्टार्ट करके थोड़ी बहुत देर चलाई भी थी। उसके बाद इसकी ट्रायल ली। अब ये गाड़ी रेडी टू डिलीवर है। मैं एक बार आपको इसका साउंड सुना देता हूँ क्योंकि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया था कि पहले इसमें किस तरीके के घुंघरू बज रहे थे और काम करने के बाद किस तरीके का इसके अंदर साउंड होने वाला है। तो ये इसका इग्निशन हमने ऑन कर दिया है और अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। और ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। तो दोस्तों आपको मैं इसका एक बार साउंड सुना देता हूँ अच्छे से। तो दोस्तों इसमें जो पहले जिस तरीके का साउंड आ रहा था वो बिल्कुल फिनिश हो चुका है और हमारी गाड़ी अब बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो फटाफट से इसको अब कस्टमर को डिलीवर करते हैं। तो दोस्तों ये था एक RTR 200 के इंजन के साउंड के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। तो यहाँ हमारी वीडियो होती है कंप्लीट। और दोस्तों आप यदि हमारे चैनल पर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिए जिससे सबसे पहले आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और दोस्तों यदि आपको RTR 200 से रिलेटेड फुल इंजन की फिटिंग की वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं उसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। चाहूंगा दोस्तों इसी तरीके की नॉलेजफुल वीडियो हमारे चैनल पर डालते रहते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी तरीके के किसी नए दिलचस्प और नॉलेजफुल वीडियो के साथ मिलते हैं अगले किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, गुड बाय।